अगर इस बाम्बू की खेती हमारे शहर में होने लगे तो कोल्ड ड्रिंक बेच के अमीर हो जाऊंगा। पिंकिया ने बाम्बू से निकाला कोल्ड ड्रिंक। ये कोल्ड ड्रिंक बिल्कुल रुआबजा की तरह लाल है, लेकिन इस बाम्बू में ये रुआबजा आया कहां से? दरअसल बात यह है कि इस बांस के पेड़ में बारिश जब होता है तो बारिश का पानी उस बांस के अंदर चला जाता है। बारिश का पानी बांस में कई महीनों तक रहने की वजह से रुआबजा जैसा लाल हो जाता है, जिसको आज पिंकिया निकाल रही है। पिंकिया एक शीशे का गिलास लेकर आती है और बांस के छोटे से टुकड़े को काटती है और फिर उसने हथौड़ी की मदद से छेद करने लगती है। जैसे बारिश का पानी निकलता है, बिल्कुल रुआबजा की तरह लाल होता है। पिंकिया इसको पाके बहुत ज्यादा खुश हो जाती है।